छत्तीसगढ़ के बिलासपुर जिले में लालकदान के पास बड़ा रेल हादसा हो गया। हावड़ा रूट पर चल रही पैसेंजर ट्रेन और मालगाड़ी की आमने सामने टक्कर से कई डिब्बे पटरी से उतर गए। हादसे के बाद मौके पर अफरा तफरी मच गई। शुरुआती जानकारी के अनुसार कई यात्रियों के हताहत होने की आशंका है। रेलवे और स्थानीय प्रशासन की टीमें मौके पर पहुंचकर राहत बचाव कार्य में जुटी हैं। हादसे के कारण रूट पर ट्रेनों का संचालन ठप हो गया है और कई ट्रेनों को डायवर्ट किया गया। रेलवे ने घटना की जांच के आदेश दिए हैं। बने रहें प्रदेश टुडे वीडियो न्यूज के साथ।